हेलो फ्रेंड, देख सकते हो गाड़ी जो एक्सीडेंट हुआ है, किस तरीके से एक्सीडेंट हुआ है। देख सकते हो फ्रेंड, टाटा पंच मेजर एक्सीडेंट हुआ है। देख सकते हो चारों तरफ डैमेज है। तो फाइनली फ्रेंड गाड़ी का काम का ऑर्डर आ चुका है। तो फ्रेंड ये गाड़ी को हम लोग जो बनाएंगे बहुत ही प्यार से बनाएंगे, बहुत ही खूबसूरत तरीके से बनाएंगे। फ्रेंड देख सकते हो गाड़ी जो डैमेज हुआ है, चारों तरफ मेजर डैमेज है। तो फ्रेंड ये गाड़ी को जो हम लोग बनाएंगे बिल्कुल पहले जैसे बनाएंगे, और इसका हम लोग पूरा डिटेल्स में वीडियो लाएंगे। गाड़ी को हम लोग किस तरीके से बनाया हूँ और किस तरीके से कट किया हूँ, और गाड़ी का फ्रेंड लुक्स कैसा आया, फिनिशिंग काम का जो फिनिशिंग है वो कैसा आया है। इसका वीडियो इतना ही है। तो फ्रेंड ये गाड़ी का जो हम लोग काम करेंगे फुल डिटेल्स में वीडियो लाएंगे।